मैंने आज इनको एक काम बताया, वो भी ऐसा किया, बाद में मुझे ही करना पड़ा। पिछले कुछ दिनों से सुबह की शुरुआत रोज ऐसे मौसम के साथ हो रही है। मौसम को देखते देखते मैंने बाहर की सफाई की, अंदर आकर कल के गीले कपड़े चेक करे जो अभी भी गीले थे। दीदी के साथ रसोई में बात करते हुए याद आई, कपड़े भी बहुत सारे हो गए, चलो आज इनका ही नंबर ले लेते हैं। कपड़े बहुत सारे थे तो इनको ऊपर रखने को कहा और जैसे ही कपड़े मशीन में सुखाने लगी तो साड़ी का कलर बनियान के लग चुका था। मुझसे ऐसे काम होते रहते हैं। कपड़े सुखाकर मैंने बाद में खाना खाया और इनको एक काम देकर गई कि बेडशीट बिछा देना, मगर ऐसी बिछाई कि मुझे ही वापस सही करनी पड़ी और बाद में इन्होंने और दीदी ने मिलकर पॉपकॉर्न बनाए। राधे गोविंद।